हाय दोस्तों, ये देखिए पैनासोनिक का वॉशिंग मशीन है। फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, टॉप लोड। ये देखिए, इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा था, ड्रेन नहीं घूम रहा था। ठीक है, इसमें प्रॉब्लम यही था कि ये जो देख रहे हैं आप बच्चे का मोंजा इसमें फंसा हुआ था, ड्रेन पाइप में फंसा हुआ, जो कि पानी वो बाहर नहीं कर रहा था। इसलिए करके वो ड्रेन नहीं हो रहा था और ड्रेन सेंसर वो काम नहीं कर रहा था। इसलिए करके जो है इसमें से खोल करके वो मोजा निकाल दिए हैं। अब देखते हैं चालू करके। ये देखिए, देख रहे हैं, ये देखिए चालू हो गया है। अब चालू करके देख